देखिए भाई, कभी किसी को कम नहीं समझना चाहिए। अरे ओ मैडम, ये तुम्हारी टैक्सी हटाओ ना साइड में। तू और तू अभी तक उस खटारा पे घूम रहा है? तेरी यही औकात है। देख, मैंने नई टैक्सी खरीद ली और अब मैं तुझसे भी ज्यादा कमाती हूँ। क्या बात है हाँ भाई, चल हटा साइड में। अमीर बन गई। अरे मैडम 200 रुपए लगते हैं, पास में तो जाना है। क्यों भाई? 200 ही लगते हैं मैडम। अरे भैया 500 रुपए लगते हैं और तुम्हें कोई आसपास टैक्सी भी नहीं मिलेगी। क्यों भाइयों, लिफ्ट चाहिए? हाँ भाई, बैठो। तेरा मुंह तोड़ूंगा। रुपए लेगी। शकल देख रही 500 जैसी, 50 रुपए की शकल नहीं तेरी। 500 रुपए चाहिए टैक्सी के। अभी मैं छोड़ दूंगा।